हाय दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे GK400Y मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड के बारे में। इसकी 1 साल की वारंटी आती है और इसमें RGB लाइट आती है, आप देख सकते हैं। इसकी पहले पैकेजिंग देख लीजिए और अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। कुछ इस प्रकार की आती है, ठीक है। और एक कंपनी के जो वारंटी होती है वो वारंटी कार्ड होती है। और इसमें साइड होती है। आप देख सकते हैं कीबोर्ड कुछ इस प्रकार का दिख रहा है। ये पूरा मैकेनिकल कीबोर्ड है, आप देख सकते हैं। एकदम स्टाइलिश है, मॉडल है, एकदम मस्त तरीके से कीबोर्ड है। ये कुछ अलग है, यूनिक है कीबोर्ड। इसकी जो टाइपिंग करते हैं, टाइपिंग भी बहुत अच्छी है। कीबोर्ड टाइपिंग करने में भी एकदम स्मूथ ही हो जा रहा है, मजा। आप देख सकते हैं। और इसमें फंक्शन एंड डिलीट तो कुछ इस तरफ कैसे आएगा, देख सकते हैं। लाइटिंग पंगी तो 1 दबाया तो ऐसा 3 4 5 6 7 8 9 में पूरा बंद। ये HP का टेप। और भी सारे गैजेट के बारे में जानना है तो प्लीज़ मेरे चैनल को फॉलो करो। अगर आपको कोई गैजेट के बारे में जानना है या पूछना है तो मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बाय बाय।